इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम योनिंग क्यों करते हैं। अक्सर हमारे मन में सवाल आता है कि योनिंग आता है, लेकिन इसके पीछे कारण क्या है। चलिए इस वीडियो में बात करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Facts on your face. योनिंग करने का सबसे स्वाभाविक और स्पष्ट कारण है हमारे शरीर यानी कि मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी, और इसी ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए हम योनिंग करते हैं, जिसके कारण से ब्रेन को ऑक्सीजन की सप्लाई बढ़ाता है। लेकिन साइंटिस्ट ये भी मानते हैं कि ऑक्सीजन से ज़्यादा गुरुत्व टेम्परेचर का होता है। जब हमारा दिमाग यानी ब्रेन का टेम्परेचर इंक्रीज होता है तब हमारा कंसंट्रेशन और मेमोरी पावर कैपेसिटी डिक्रीज होता है यानी कि कम होता है। और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट में यह साबित हो चुका है कि योनिंग दरअसल टेम्परेचर रिलेटेड है। योनिंग बढ़ता है जब हमारा ब्रेन का टेम्परेचर बढ़ता है। योनिंग करते वक्त हमारे फेफड़े दरअसल डीप ब्रेथ लेते हैं, जिसके कारण से कोल्ड एयर हमारे फेफड़ों में जाके दिमाग तक पहुंचता है और हमारे अंदर अलर्टनेस बढ़ाता है। और ये भी देखा गया है कि अगर आपके पास कोई योनिंग कर रहा है तो कुछ देर में आप भी योनिंग करने लगोगे। ये सिर्फ हमारे ह्यूमंस में नहीं होता, ये दरअसल चिंपांजी, कैट्स यानी कि और डॉग्स में भी होता है। इसी संक्रामक योनिंग हमारे मोटर कॉर्टेक्स नाम के एक ब्रेन पार्ट से रेगुलेट होता है। इसी फैक्ट के साथ चलता है आज की फैक्ट की सफर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।